الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا بزرگان محترم برادران عزیز وقت تو بہت تھوڑا ہی رہ گیا ہے بڑھاپے کا زمانہ ہے مجھ سے جب کوئی کہتا ہے آج کل جدید آپ سے کچھ وقت چاہیے میں کہتا ہوں کہ 81 سال کے بعد وقت کہاں بچتا ہے اب جو کچھ بھی مل جاتا ہے اللہ تعالیٰ کا کرم ہے اس کو ہمارے یہاں اردو میں کہتے تو رونگا تو رونگا کا وقت ہے جتنا بھی وقت مل جا رہا ہے غنیمت ہے اللہ تعالیٰ جب تک زندگی ہے معذوری سے بچائے اور اپنی رضا کے کچھ کام لیتا رہے کئی پچھلے 2-3 جمعوں سے بیان چل رہا ہے انہی آیات کے بارے میں جن کا کچھ حصہ میں نے ابھی پڑھا ہے کہ اے ایمان والو ڈرو اللہ سے یعنی گناہوں سے بچو اور دیکھو تمہیں موت نہ آئے مگر اسلام پر مسلمان ہونے کی حالتیں میں موت آئے کہیں ایسا نہ ہو کہ تم مسلمان نہ رہو مرنے سے پہلے اور تم اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو واعتصموا بحبل اللہ جميعا مل کر تھامے رکھو اللہ کی رسی کو مل کر تھامے رکھو ولا تفرقوا اور اپنے آپس میں افتراق نہ کرو پھوٹ نہ ڈالو لڑائی جھگڑے نہ کرو دشمنیاں نہ کرو گروپ بندیاں نہ کرو فرقہ واریت نہ پھیلاؤ متحد رہو متفق رہو تم اللہ ایک ہی تمہارا نبی ہے ایک ہی تمہارا خدا ہے ایک ہی تمہارا قبلہ ہے ایک ہی تمہارا دین ہے ایک ہی تمہارا قرآن ہے تم بھی تو ایک ہی تھے تم بٹ نہ جاؤ ایک رہو ایک رہو گے تو دنیا کی بھی برکتیں تمہیں ملیں گی راحتیں ملیں گی عزتیں ملیں گی آخرت کے بھی درجات ملیں گے پھوٹ ڈالو گے جتنا پھوٹ ڈالتے جاؤ گے اپنا ہی نقصان کرتے چلے جاؤ گے آج ہماری امت کا پوری امت مسلمہ کا مسئلہ ہے اور خاص طور سے پاکستان کا تو اور زیادہ کہ پھوٹ پڑی ہوئی ہے ایسے ایسے جھگڑے ہیں اتنے جھگڑے ہیں میں کہہ رہا تھا پچھلے جمعہ کو کہ اتحاد کے لیے بھی تنظیمیں بنی ہوئی ہیں کئی جماعتیں بنی ہوئی ہیں ایک جماعت یہ ہے یہ بھی اتحاد کے لیے قائم ہوئی ہے وہ بھی جماعت ہوئی ہے وہ بھی بہدت کے لیے قائم ہوئی ہے 30 جماعت بھی ہوئی اتحاد کے نام قائم پر ہوئی ہے لیکن پھر ان کا آپس میں اختلافات ہیں اب کہاں اختلاف آپ آگے جائیے
मस्जिद मस्जिद झगड़ा है, मस्जिद कमेटी होती है ये। मस्जिद कमेटी में कितने आदमी होते हैं? 5-7 आदमी होते हैं, 8-10 आदमी होते हैं ज्यादा से ज्यादा। उनमें भी दो ग्रुप होते हैं, एक साहिब इख्तदार होता है, एक अपोजिशन होती है। तकरीबन तमाम मस्जिदों में देख रहा हूं, पाकिस्तान में भी, दूसरे मुल्कों में भी जाता हूं तो वहां भी यही मुसीबत है। वजह क्या है? एक तो ये कि आखरत को अपने कब्र को भूल गए, आखरत को और अपनी कब्र को भूल गए। इस दुनिया के अंदर चंद रोजा जिंदगी है, इसमें तुम ऊंचे अगर हो भी गए दूसरों से, ऊंचा ओहदा हासिल भी कर लिया, कितने दिन का है वो ओहदा, कितने दिन तुम्हारे पास रहेगा? मिट्टी में चले जाओगे तुम भी, तुम्हारा ओहदा भी चला जाएगा। रुपए पैसा पे झगड़ा करोगे, क्या करोगे इस रुपए पैसे को? कहां कब्र में लेकर जाओगे? कभी नहीं, वो तो सारा छोड़कर जाना पड़ेगा। फिर ये कि तजर्बा ये है कि दुनिया इतनी ऐसी चीज है, जितना आदमी दुनिया के पीछे भागता है दुनिया इतनी उससे आगे भागती है, जितना आदमी दुनिया के पीछे भागता है दुनिया उतनी आगे भागती है। किसी ने बड़ी अच्छी मिसाल दी कि दुनिया की मिसाल इंसान के साये की तरह है। आप अगर साये को पकड़ना चाहें कि आप साये के पकड़ लें, आगे बढ़ेंगे तो साया भी आगे बढ़ जाएगा, और तेज चलोगे तो साया भी उसी तेज से बढ़ेगा, भागोगे तो साया भी तुम्हारा उसी के साथ साथ भागता चला जाएगा। फासला वही रहेगा तुम्हारे और साये के दरमियान जो शुरू में था। यही दुनिया का भी मामला है। दुनिया आदमी कभी हासिल करके फारिग नहीं हो सकता कि मैंने हासिल कर ली। जितना कमाओगे और मांग और हड़प पैदा होगी कि और कमा लूं, लेकिन सारा लेकर कहां जाना है? तो एक वजह तो यह है कि आखरत को और मौत को और कब्र को हम भूल गए। इसी दुनिया की जिंदगी ही को हम सोचते रहते हैं कि ये ठीक हो जाए, इसमें हमें ओहदा मिल जाए, हमें शोहरत मिल जाए, हमें फलां पर इज्जत मिल जाए, फलाओं पर बरतरी हासिल हो जाए, दूसरों को हम नीचा कर दें, हम ऊपर हो जाएं, यही धंधा है। माल और दौलत में और इजाफा हो जाए। एक तो है ये कि कब्र को भूले हुए हैं। अगर कब्र याद रहेगी तो मामला आसान हो जाएगा। फिर आदमी सोचेगा कि चंद रोज की जिंदगी है, थोड़ी सी तकलीफ के साथ गुजारा कर लो, सबर के साथ गुजारा कर लो, आखिरत में अल्लाह ताला नवाज देगा, सारे झगड़े निमटा देगा, सारी कमजोरियां खत्म हो जाएंगी, सारी महरूमियां खत्म हो जाएंगी। महरूमी का तो सवाल ही वानी होगा। अल्लाह ताला यहां सही तरीके से जिंदगी गुजारते, एक तो वजह यह है। दूसरी बात ही हमारे पाकिस्तान में खास तौर से ये भी है, अल्लाह पनाह में रखे, जहालत बहुत फैली हुई है, तालीम नहीं है, स्कूलों में नहीं है, कॉलेजों में नहीं है, यूनिवर्सिटियों में नहीं है, और अगर कुछ तालीम कुछ हो रही है, मेरा तो क्योंकि हमारी तो जिंदगी तालीमात ही में गुजर रही है, सरकारी तालीमी इदारों में भी हम मीटिंगों में, कॉन्फ्रेंसों में कमीशनों के रुकन हैं, रुकन रहते हैं, जायजा लेते रहते हैं, जाना आना होता रहता है। मैं तासुब की बुनियाद पर नहीं कह रहा, वाकई की बुनियाद पर कह रहा हूं कि तालीम अगर हो रही है तो दीनी मदरसों में हो रही है, स्कूलों और कॉलेजों में तो हो ही नहीं रही। उस्ताद तनख्वाहें लेते हैं, सबक नहीं पढ़ाते, हाजिर नहीं होते। अंदरून सिंध का हाल देख लीजिए कि वहां स्कूल जो है वहां लोगों ने औताक बना रखे हैं, वहां के सरमायादारों ने, वहां के जागीरदारों ने अपने बैठकें बना रखे, चौपाल बना रखे हैं, स्कूल नाम स्कूल का है, असातिज़ा को तनख्वाहें मिल रही हैं, पढ़ाते हैं नहीं। बात याद आ गई। अच्छा, इसका मतलब ये नहीं कि हमारे मदरसों में इस्लाह की जरूरत नहीं है, नहीं, बहुत इस्लाह की जरूरत है, और अल्हम्दुलिल्लाह हम कोशिश में रहते हैं कि हमारे मदरसों की इस्लाह हो, लेकिन बाकी निज़ाम तालीम जो है इसने बर्बादी फैला रखी है। परवेज मुशर्रफ साहब के जमाने में एक कमेटी बनाई वजीर दाखिला ने, वजीर दाखिला जनरल मोइनुद्दीन हैदर साहब थे उस वक्त, साबिक गवर्नर सिंध,
और इत्तिहाद उसका भी मौजू था। इत्तिहाद बैन अल मुस्लिमीन किस तरीके से पैदा किया जाए, अमन व अमान कैसे कायम किया जाए, फिरकाबंदी खत्म हो, फिरकावारियत का खात्मा हो, है वो तो कमेटी अलग थी, उसमें भी हमने कई साल काम किया अल्हम्दुलिल्लाह, मगर अमल वमल कुछ नहीं हुआ उसके ऊपर। उस जमाने में दीनी मदरसों के ऊपर खसूसी तवज्जो हो रही थी हुकूमत को, तो एक कमेटी मीटिंग हुई वजारत मजहबी उमूर में, तो वजीर दाखिला खुद भी मौजूद थे, वजीर तालीम भी थी, उस जमाने की वजीर खातून थी एक, वजीर मजहबी उमूर थे, वजीर दाखिला खुद थे। हम इत्तिहाद तंजीमात मदारिस दीनिया के लोग थे, जो विफाकुल मदारिस और तंजीमुल मदारिस और राबता फिल मदारिस और शियों की विफाक है, इन सब के लोग थे हम। बात मदरसों की चल रही थी तो मदरसों की इसलाह की फिक्र पड़ी हुई थी हुकूमत को, तो वजीर दाखिला ने कहा कि देखिए आप हमारे बदगुमानी न करें, हम मदरसों के खिलाफ नहीं हैं, हम दीनी तालीम के खिलाफ नहीं, हम बिल्कुल दखल नहीं देना चाहते आपके निसाब में, हम तो कुछ इसलाह करना चाहते हैं, मदरसों की कुछ इसलाह हो जाए। तो इत्तेफाक से बोलने का नंबर मेरा ही पहले आ गया। मैंने कहा जनरल साहब बड़ी अच्छी बात है, बड़ी खुशी हुई आपकी इस बात से, अल्लाह ताला आपको जजाए खैर दे, वाकई इसलाह की तो हमें जरूरत है, मदरसों की हमें बहुत जरूरत है, बहुत सारी खामियां हमारे मदरसों में है, हम बहुत कुछ करना चाहते हैं, वाकई भी यही है, अब भी यही है, हमारे यहाँ तो हर दो हफ्ते बाद बदरीत होती है साथ-साथ की, इस पर मशवरे होते हैं कि अब मदरसे के अंदर क्या क्या खामी आजकल हो रही है, उसका जायजा लें, ठीक करें, तालीम में, इंतजाम में वगैरह वगैरह। मैंने कहा आपकी नीयत बहुत अच्छी है माशाल्लाह, लेकिन एक दरखास्त है, वो ये कि पहले आप अपने मदारिस की इसलाह कर लें, ताकि हमें इत्मीनान हो कि आप जब अपने मदारिस की इसलाह करने पर कादिर हैं तो जरूर हमारे मदरसों की इसलाह भी कर लेंगे। मगर मैंने कहा वजीर तालीम मौजूद हैं, मैं एक वाकया सुनाता हूं आपको, आपके मदरसों का क्या हाल है। मेरा एक नवासा यहां दारुल में पढ़कर पढ़ता था, दौर हदीस से एक साल पहले तक यही पढ़ा, बाकी दौर हदीस लाहौर जाकर किया, कई बरस तालीम हासिल की। हमारे यहां दरस निजामी में से पहले ही बल्कि मैट्रिक तक की तालीम असरी मजामीन में देनी जरूरी है, उसके बगैर दरस निजामी में दाखिला नहीं मिलता। तो उस मेरे नवासे, मैंने ये वाक्य उनको सुना रहा हूं मैं, मैंने कहा उस नवासे ने कहा कि मैंने निसाब तो पूरा पढ़ ही लिया है दारुल उलूम में मैट्रिक का, तो मैं बोर्ड का इम्तिहान भी दे दूं, बोर्ड की तरफ से मंजूर शुदा है हमारा स्कूल। हमने कहा दे दो, बोर्ड का इम्तिहान दे दो जाकर। मैंने कहा कि जिस स्कूल में वो इम्तिहान देने गया तो वहां से पहला पर्चा करके जो आया तो उसने जो रिपोर्ट दी वो मैं आपको सुनाना चाहता हूं। उसने कहा कि सर गर्मी का मौसम है, वहां ना पंखा है ना पीने का पानी है, टिपाइयां भी नहीं है लिखने के लिए, कागज रख लें लिख लें कुछ, कहीं कहीं कोई दरी बिछी हुई है, कहीं दरी बिछी हुई भी नहीं है, और पर्चा हर पर्चा 25-25 रुपए में बिक रहा है। उसने बताया कि इम्तिहानी हाल में 25-25 रुपए में जवाब बिक रहा था, तमाम सवाल आपका ले लो पर्चा ये। मैंने कहा कि ये हाल है आपके स्कूलों का, अगर तो क्या आप अपने स्कूलों का हसर हमारे मदरसों का करना चाहते हैं। तो वो बराबर में वजीर तालीम बैठी हुई थी, मुझसे वजीर दाखिला
مخاطب ہو کر کہنے لگے کہ پتہ نہیں مفتی صاحب کون سے کیسے اسکول میں چلے گئے ہوں گے، کیا ایسے سارے اسکول ایسے ہی ہیں؟ کیا بہت سارے اسکول ایسے ہیں؟ انہوں نے وزیر تعلیم کی طرف دیکھا، وزیر تعلیم نے زبان سے تو کچھ نہیں کہا، گردن سے اشارہ کیا کہ ہاں. اب اندازہ کیجئے، اب یہ واقعہ تقریباً 15-20 سال پہلے کا ہے. وہ نسل جنہوں نے امتحان اس طریقے سے پاس کیے ہیں کہ 25-25 روپے میں ان کو جواب تیار ملے ہیں، وہی نسل اب ذمہ داریاں زندگیوں کی سنبھال چکی ہے، سرکاری دفاتر میں وہی ہے، پولیس میں وہی ہیں، اسکولوں میں پڑھانے والے وہی ہیں، ڈاکٹر وہی ہیں، انجینئر وہی ہیں. بتائیے اس ملک کا حشر کیا ہوگا؟ جنہوں نے تعلیم ایسی حاصل کی، وہ اخلاق و کردار جنہوں نے ایسا سیکھا وہ اساتذہ سے اپنے، جھوٹ اور دغا بازی کا اور جہالت کا، تو بتائیے پھر اتحاد کیسے ہوگا؟ امن و امان کیسے آئے گا؟ اخلاق و کردار کیسے پیدا ہوں گے؟ اب نام لیا جاتا ہے دینی مدرسوں کا کہ ہم دینی مدرسوں کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں. بھائی بہت ضروری ہے مدرسوں کی اصلاح، لیکن اہل خدا کے واسطے تو بنی اسکولوں اور کالجوں کی اصلاح تو کر کے دکھا. تو مسئلہ سارا یہ ہے کہ علم نہیں ہے. اچھا عوام میں دین کا علم نہیں ہے؟ علم دین مدرسوں میں ہے، لیکن سرکاری اسکولوں میں جب دنیا کا علم نہیں ہے دین کا علم کیا دیتے ہیں؟ حالانکہ پاکستان بنا تھا اس کام کے لیے کہ یہاں پر اسلامی تعلیمات کو عام کیا جائے گا، پورے نظام تعلیم میں اسلام کو رچایا بسایا جائے گا اور قوم کے اندر وہ اخلاق و کردار پیدا کیا جائے گا جو ایک مسلمان کا ہونا چاہیے، ایک ایسی قوم تیار کی جائے گی جو مسلمان کہنا لینے کے قابل ہو اور مسلمان حکمران وہ قوم ہو، قرآن کے احکام کو وہ نافذ کر سکے. تو وہ اتحاد بھی کرتی. اب تو ہر ایک کی اپنی ایک رائے ہے. اتحاد کا طریقہ کیا ہے؟ سب کہتے ہیں کہ اتحاد ضرور ہونا چاہیے، لیکن مطلب کیا ہے اتحاد کا؟ کہ میں جو کہہ رہا ہوں وہ تم کر لو، سب کے سب اس پر متحد ہو جاؤ. کیسے اتحاد ہوگا؟ قرآن نے بتایا کہ وعدہ سے منہ بحبل اللہ جمیا، تم قرآن کریم کی رسی کو مضبوطی سے مل کر تھام لو تو تفرقہ سے بچ جاؤ گے. قرآن نے جو کچھ کہہ دیا وہ کر لو، اپنی رائے نہ چلاؤ. لیکن قرآن کی کئی ہوئی بات تو نہ اسکولوں میں پڑھائی جا رہی ہے، نہ کالجوں میں، نہ یونیورسٹیوں میں. لے دے کے کچھ مدرسے ہیں، مدرسوں کے اندر بھی میں یہ نہیں کہتا کہ سارے کے سارے پاک باز ہیں اور کہیں کوئی خرابی نہیں، کہیں کوئی عیب کی بات نہیں ہے. بہت سارے ایسے بھی مدرسے ہوں گے جن کے اندر سوائے نام کے کچھ نہیں ہو رہا ہوگا، بورڈ ہی لگا ہوگا. تو ایسے بھی ہوں گے، چندوں کے لیے وہ قائم ہو گئے ہوں گے، لیکن وہ مستثنیات ہیں. ان مدرسوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی پناہ میں رکھے، قوم کو بھی پناہ میں رکھے، ایسے دھوکے بازوں کے اگر مدرسے ہوں، لیکن ہوں گے وہ کچھ. لیکن وفاق المدارس جو ادارہ بڑی تنظیم ہے مدرسوں کی، تو ان کے اندر اس قسم کے مدرسے نہیں ہوتے. وہاں امتحان سالانہ ہوتا ہے، آپ آ کر دیکھیں، پوری دنیا دیکھے دار العلوم کا، یہ وفاق المدارس کا امتحانی نظام. لاکھوں طلبہ ہیں، ہزارہ مدرسے ہیں پورے ملک میں، ایک وقت میں، ایک دن میں سارے امتحانات ہوتے ہیں اور پرچے تقسیم ہوتے ہیں اور نگرانی زبردست ہوتی ہے. مجال ہے کہ اس کے اندر پرچہ آؤٹ ہو جائے، ایسا ہوئے بھی ہیں، پرچہ آؤٹ ہوا بھی ہے، لیکن اس کا فوری طور سے بندوبست کیا گیا ہے. تو جب علم میں نہیں، علم نہیں ہوگا، جہالت پھیلی ہوئی ہوگی، پھر تو یہی سب کچھ ہوگا جو کچھ ہو رہا ہے. اتحاد بھی کیسے پیدا ہوگا؟ دہشت گردوں کو کب تک کچھ لوگے؟ دہشت گرد بھی کیا ہیں؟ ان میں بہت سارے دہشت گرد وہ بھی ہوں گے جو اس کو اپنا دین کا کام سمجھ رہے ہیں. دہشت گردی کو سمجھ رہے ہیں یہ جہاد ہے، حالانکہ یہ حرام ہے، یہ جو کام کر رہے ہیں دہشت گردی کا کام حرام ہے، لیکن اس کو دین کا کام سمجھ رہے ہیں، دین کے مقصد سے، نیت سے کر رہے ہوں گے. ایسے بھی لوگ ہوں گے کیونکہ علم نہیں ہے، اسلامی نظریہ جو پاکستان کی بنیاد ہے وہ تعلیم نہیں دی گئی، اردو زبان تک کو نافذ نہیں کر رکھا قومی زبان. بنگلہ دیش بھی جانا ہوا ہمارا،
दो तीन हफ्ते पहले ही वापसी हुई है। पूरे मुल्क में उन्होंने बंगला जबान को कौमी जबान बना रखा है, दफ्तरी बना रखा है, दफ्तरी जबान वही है, दफ्तरी तालीम वही है। जुमा की छुट्टी और इतवार हफ्ते की छुट्टी होती है, जिस तरह तमाम मुस्लिम ममालिक में हो रही है, आसपास के तमाम मुस्लिम ममालिक में। हमारे पाकिस्तानी हुक्मरान अंग्रेजी बोलने ही से इनको खुशी नहीं, इनको इनके इनके नजदीक सबसे बड़ा एजाज यह है कि अंग्रेजी बोल लें, और वो भी अंग्रेजी बोल लें और लिखी हुई तकरीर पढ़कर सुना दें अंग्रेजी में, और समझते हैं कि हम बड़े कामयाब होकर आ गए। टाई वाई अच्छी तरीके से लगा कर, टाई बहुत कीमती होनी चाहिए, आला दर्जे की, चाहे बेमौसम हो। तो इसी को सारा मेराज समझ रखा है इन्होंने, और समझते कि इसी तरह तरक्की होगी। बांग्लादेश हमारे से कितना पीछे था, एक रुपए के दो टके मिलते, टका करेंसी का नाम है, एक रुपए के दो टके मिलते थे। अब वो करेंसी उसकी हमारी नसीबे के बराबर हो गई, बल्कि हमसे आगे बढ़ गई है। पाकिस्तानी 100 रुपए के 80 टके मिलते हैं। वहां एयरपोर्ट जाकर देखिए, पाकिस्तान का कोई एयरपोर्ट ऐसा आला दर्जे का नहीं जैसा बांग्लादेश का ढाका का एयरपोर्ट है। मुसलसल तरक्की हो रही है वहां। ये जो बने बनाए लिबास के बिकते हैं, क्या कहते हैं इसको, सीधे सिलाए कपड़े, रेडीमेड, इसके फैक्ट्रियां हैं चीन के बाद दूसरे नंबर पर बांग्लादेश है। अभी चाहिए समझते हैं कि अगर अंग्रेजी बोलेंगे उसी से तरक्की करेंगे, वो बंगला जबान बोल बोल कर तरक्की कर रहे हैं। सारी दुनिया के ममालिक अपनी जबान बोलकर तरक्कियां कर रहे हैं, अपनी जबान को राइज करके तरक्कियां कर रहे हैं। ये नालायक ये समझते हैं कि जब तक हम अंग्रेजी, अगर अंग्रेजी उर्दू नाफिज कर दी तो हम तरक्की में पीछे रह जाएंगे। रह गए पीछे अपनी कौम को, अपनी जबानी कौमी जबान को पीछे डालकर खुद ही पीछे रह गए, जहरीर होकर रह गए। कोई इनकी इज्जत नहीं करता दुनिया में। बड़ा दिल दुखता है। एयरपोर्ट का निजाम वहां इतना अच्छा है कि यहां पाकिस्तान में किसी एयरपोर्ट का निजाम ऐसा नहीं है, तरक्की कर रहे हैं। तो वो चीन के बाद दूसरे नंबर उस पर है, वो रेडीमेड लिबास के ऊपर, रेडीमेड गारमेंट्स, गारमेंट्स के ऊपर। हमारे दारुण तो एक फारिग तहसील यहां से गए, दारुण में कई साल पढ़ा, वहीं के रहने वाले हैं ढाका के, तो साथ थे। अब हमारे जो हम गए साथ मिलते रहे, तो मैंने कहा कि तुम आजकल कोई क्या कर रहे हो, कि अगर मैं मदरसे में तो नहीं पढ़ा था, क्योंकि मसल्ले मदरसे में जगह कम थी, मदरसे बहुत है, मदरसे बहुत है और उलमा की बड़ी इज्जत है, तमाम मदरसों में तलबा भी बहुत है और बहुत तालीमी काम बहुत अच्छा हो रहा है। किताबें बंगला जबान में वो अरबी किताबों के तर्जमे कर रहे हैं, उर्दू किताबों के तर्जमे कर रहे हैं, हमारी किताब मेरी तजनीवाद के तर्जमे उन्होंने छापे हैं बंगला जबान में, ताकि अपनी जबान को तरक्की दें। तो वहां इल्मी काम बहुत अच्छा हो रहा है, मगर कहने लगे कि मुझे मदरसे में कुछ जगह ना मिली तो मैंने अपना कारोबार शुरू कर दिया। आलिम दीन जब बड़े मदरसे चलाने वाले होते हैं, इतने बड़े बड़े मदरसे चलाते हैं, तो इनके अंदर सलाहियत होती है, जब भी तो मदरसे चलाते हैं। उसको कोई मौका मिला नहीं मदरसे में पढ़ाने का, तो उन्होंने कहा मैंने गारमेंट्स की फैक्ट्री कायम कर ली, रुपया पैसा लेने को दे रखा था, कुछ दो लोगों के साथ मिलकर गारमेंट्स की फैक्ट्री कायम कर ली, और फिर रफ्ता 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 वो अब अकेला है, बाकी शुरका के हिस्से उनको फरोख्त खरीद लिए उनसे। उसने कहा कि 4000 लेबर मेरे यहां काम करती है, 4000, और बता रहे थे कि मैंने इन 2-3 महीनों में इतने अरब टकियों का कारोबार किया है और भेजा है माल तैयार करके अकेले आदमी। मदरसे का फारिग तहसील है, उसने न कोई इंजीनियरिंग पास की है और न डॉक्टरेट किया है, लेकिन वो तरक्की कर रहे हैं, एहसास से कमतरी से बच गए, वो अपनी जबान को कुव्वत के साथ इस्तेमाल करते हैं, अपनी जबान की इज्जत करते हैं। हमारे यहां उर्दू को ठुकरा कर ये चाहते हैं कि तरक्की करे और कौम को बनाए। जब कौम बच्चा जो होगा अपनी मादरी जबान में जितनी बात को अच्छी तरीके से समझ सकता है, गैर मुल्क की जबान में इतना नहीं समझ सकता। नतीजा एक जहालत भी फैल रही है और दहशतगर्दी भी उसी तरीके से फैल रही है। बस भाई बात यह है कि हम तनकीदें तो हम कर ही लेते हैं,
تنقیدی سے کام بھی نہیں کر چلتا. میں تو اس بات سے کہہ رہا ہوں تاکہ ہمیں اپنی بیماریوں کا علم ہو, ہر ایک ان بیماریوں کے علاج کے لیے جو کچھ کر سکتا ہے وہ کرے, اپنے بچوں کو تعلیم اور تربیت جو کچھ وہ دے سکتا ہے دے, اپنے گھر والوں کو, بیوی بچوں کو, رشتہ داروں کو, اپنے شاگردوں کو جو کچھ وہ تعلیم اور تربیت کر سکتا ہے اس کی کوشش کرے, اپنے گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں, توبہ سے اپنے گناہوں سے توبہ بھی کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.